तो वेलकम फ्रेंड्स। तो आज हम लोग जो है जो कैरी मिनाटी का जो कॉमेडी डायलॉग्स होता है उसको हम आपको पैक देने वाले हैं। उसमें बहुत सारा है और कट कट करके हमने बनाया हुआ है इसको बहुत मेहनत से। तो वही मैं आज आप लोगों को दूंगा। और उसका जो जिप फाइल है उसमें पासपोर्ट लगा हुआ है, तो वो भी मैं आपको पासपोर्ट भी बताऊंगा। और इसी वीडियो को देखते रहिए, कहीं पर भी आपको पासपोर्ट मिल सकता है, तो वीडियो को छोड़कर बिल्कुल मत जाइएगा। तो चलिए मैं दिखाता हूँ उसको कैसे डाउनलोड करना है। तो मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल, और जैसे ही उस लिंक पे टैप करोगे तो आपको एक डाउनलोड पेज पे ले जाएगा और नीचे लिखा रहेगा डाउनलोड, वहाँ से आपको डाउनलोड करना है। और मैं भी यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए कैरी मिनाटी का जो ये है, इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ और 1 MB का है। तो मैं इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ उसमें पासवर्ड क्या है। नहीं तो कहीं पर वीडियो में मिल जाएगा आप लोगों को, तो वहाँ से आप लोग इस पासपोर्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं अपने। तो ये यहाँ पे CARYMINAT एक्सट्रैक्ट हो चुका है। और यहाँ देख सकते हैं लगभग 50+ ऑडियो है यहाँ पे। और तो मैं आप लोग को यहाँ पे कुछ ऑडियो सुना देता हूँ। अगर आप लोग को सुनाई देता है तो मैं यहाँ पे कुछ ऑडियो सुना दूँगा आप लोग को। आओ भोसड़ी वालों, चाय पीते हैं। अरे नहीं खाने लड़े तो कैसे हैं हम लोग? और शुरू करते बिना किसी बकचोदी के। तो देखा दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है और ये वीडियो आप लोग यूज़फुल लगा है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें अपने दोस्तों के साथ। जिसको ज़रूरी है उसको ये पैक भी शेयर ज़रूर करें। और पासवर्ड वीडियो में कहीं पर भी आप लोग को दिख जाएगा तो आप लोग आसानी से डाउनलोड करके उसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।